जाए। मेरी घरवाली गोरिया काली, कोई मक्खन की टिक्की बड़ी सी डिग्गी वाली, काश कोई मिल जाए वो मेरी जान, कोई सिलिकॉन की दुकान जिसका भारी हो सामान। तो हेलो, क्या हाल है भाई की? आ गया मैं वापस। तो गाइस, कल की बात, मैं यूँ वेला बैठा घर में अपने यूट्यूब की वीडियोस देख रहा था। अपने यूट्यूब की वीडियोस नहीं, यूट्यूब की वीडियोस देख रहा था। अपने फेवरेट सेक्शन अपने फेवरेट सेक्शन की वीडियो देख रहा था, इंडियन प्रैंकस्टर्स की। तो मुझे वहाँ पे ये वीडियो मिली। कोई बीमारी तो हुई होगी, कोई कुछ तो पता होगा। काम बताओ, कुछ होता है काऊ, कोरोना होगा आपका क्या? तो गाइस, जिसको भी कोरोना से थोड़ा बहुत डर लगता है, वो नॉर्मली क्या करता है, मास्क पहन। यहाँ पे ये लोग पब्लिक पार्क में ऐसे ही बैठे बिना मास्क के। खैर छोड़ो, बेचारों का बजट कम होगा, बेचारों को यूट्यूब से पैसा नहीं मिलता होगा, तो किसी के वैसे नहीं बोलना चाहिए। तो कहाँ थे हम? अरे दोगे तो सब लोग लेंगे। भाई वो पागल नहीं, इंडिया है, बिग बॉस का देश। यहाँ पे लोगों को रोता हुआ झगड़ता हुआ देख के लोगों को मजा आता है। झगड़े देखना बहुत पसंद है। मैडम, क्या हो गया? अरे क्या हुआ? हेलो, क्या हो गया अरे आपको? हेलो, हुआ क्या? हुआ क्या? हमका प्रॉब्लम हो गया। क्या? हमका प्रॉब्लम हो गया। क्या हुआ? क्या प्रॉब्लम हो गई? हमका ना पता। हाँ? हमका ना पता। मतलब हुआ क्या है आपको? मतलब बताओ सीधे जरा, क्या हम कुछ कर सकते हैं आपके लिए? हम हॉस्पिटल में गए लवले। हाँ? क्या? हम हॉस्पिटल से आ रहे हैं अभी। तो क्या हुआ हॉस्पिटल में क्या हुआ? टपा मालूम ना। प्यारी समझ गई। कौन सी? नहीं पता। फिर रो क्यों रही है? तो डिस्टर्ब कर रहेगा। हाँ? क्या बोल रहे हो? हम तो डिस्टर्ब कर रहे का। दीदी, वैसे इन बेचारों को तो आप डिस्टर्ब कर ही रहे हो। वो लोग बैठे थे, ओयो का पैसा बचा। सॉरी। समझ रहे हो ना? बस यही है। बात डिस्टर्ब की नहीं है तो कोई बात। अरे नहीं यार, ऐसे थोड़ा ना होता है। क्या हुआ, क्या है बताओ तो। लेके चल। रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। क्या हो गया? हमरे बीमारी का इलाज। कौन सी बीमारी? हमरे बीमारी का इलाज ना मिलत है। कौन सी बीमारी हुई है? बकचोदी की बीमारी। भाई इस बीमारी का इलाज है ही नहीं, मतलब बना ही नहीं है। पहले बीमारी होता था टिकटॉकर्स को, फिर धीरे धीरे करके, नहीं एक्चुअली पहले प्रैंकर्स को हो चुका था, फिर वो फैला टिकटॉकर्स पे, फिर वो अभी आ चुका है यूट्यूब शॉर्ट्स और इंस्टाग्राम रील्स के रूप में। हाँ, क्या हुआ? अब मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, रुक जा। इतना क्या जरूरी है? रिकॉर्ड कर रहा हूँ ना मैं, बाद में आता हूँ। हाँ, सुन रहा हूँ, बोल। अच्छा, तो हमारे भाई के हिसाब से उस बीमारी की इलाज मिल चुकी है। आपको कुछ नहीं, बस ये बीमारी अपने से दूर रखने के लिए आपको सुबह सुबह बस 3 बार हार्पिक पीना पड़ेगा, दोपहर को 2 बार पीना पड़ेगा, और रात को आपको हार्पिक से कुल्ला करके सोना पड़ेगा। बीमारी हुई है? बीमारी सांस सबके होते हैं, हमें ना पता। बीमारी कौन सी है? पूरी दुनिया हमसे भागत है। क्यों? 1 मिनट। हुआ क्या है आपको?
क्या हुआ है? कौन सी बीमारी है? डॉक्टर ने कुछ तो बताया होगा। बीमारी कौन सी? कोई बीमारी तो पता होगी, कोई बीमारी तो हुई होगी, कोई कुछ तो पता होगा। काम बताओ, कुछ होता है काऊ, कोरोना होएगा आपका। It was at this moment that he knew. चलो तुम हमारे घर चलो। दूर रह। तुम हमारी जात की हो गई, चलो तुम। बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं यार, बेबी शी टच्ड मी। चल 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 यहाँ चल, मैं नहीं बैठ रहा तेरे पास, चल। तुम हमारे जात की हो गई। अब देखो 10 दिन में हम मर जाएंगे, तुम 15 दिन में मर लेना। चलो। ये बात सुन के यमराज खुद ने भी कहा होगा, मैं क्या करूं, फिर जॉब छोड़ दूं? हाँ बहन तुम खुद ही डिसाइड कर लो, लाइक कब मरना है कब जीना है ये तो हमारे हाथों में, तुम खुद ही डिसाइड कर लो। नहीं यार मेरे को खेलना ही नहीं है, मैं क्यों देख रहा हूँ, मैं क्यों कर रहा हूँ ये सब, मैं क्यों देख रहा हूँ ये वीडियोस, मैं क्यों बना रहा हूँ इन पे वीडियो। ओ भाई मारो मुझे, मारो मारो मुझे, मारो मारो। नहीं ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है। दूर रहो, दूर रहो, दूर काहे रहे? मेरे से दूर रहो प्लीज प्लीज। अच्छी मुझे खांसी हो रही है। भैया रुको 1 मिनट। तुम दोनों क्या फोन कर, रुको तो, नंबर काहे दे? मैं हॉस्पिटल फोन कर रहा हूँ। नहीं रुको 1 मिनट रुको। सबको रे वहीं फोन करूँगा तुम्हें। नहीं रुको तो सही। नहीं रुको, अरे बात सुनो। नहीं प्लीज दूर, प्लीज काहे? दूर रहो, तुम दूर रहो हमसे। तू भी दूर रह, चले तू भी दूर रह। पास मत चल यार मेरी गलती क्या है इसमें? नहीं तू दूर रह। नहीं तुम अब हमारी जात की हो गई, तुमको भी कोरोना होएगा। जरा वहाँ फोन करता हूँ। रुको 1 मिनट। सबको रखा गया है कोरोना। अरे रुको तो, रुको तुम 1 मिनट, फोन मत करो। हेलो रुको 1 मिनट, कौन से नंबर पे कर दिया? लो तुम क्यों भाग रहे हो? 100 नंबर पे करने से कुछ ना मिलेगा तुम्हें। देखो ये हमारी जात की हो गई, हमको सौंप दो। देखो तुम्हारा अभी से इलाज करवाएंगे, तुम बच सकती हो। देखो तुम्हारा अभी इलाज कराएंगे, तुम बच सकती हो। बेटा दूर शर्मो बेहयाओ बेवफा, हो तेरा की हाल है, हो तेरा की हाल है। रुको 1 मिनट, तुम्हें बताती हूँ। मैं ना वीडियो बना रही हूँ और मजाक कर रही हूँ। अब सुन लो। अब ना देखते हैं कि वो तुम्हारा बॉयफ्रेंड काम कर रहे हैं। सॉरी। अबे काम कर रहा है यानी क्या होता है, वो बंदा है, लड़का है, खिलौना नहीं। काम कर रहा है यानी हाँ, लड़कियों के लिए लड़के खिलौने ही होते हैं। छोड़ो क्या ही बोलना। मैं वीडियो बना रही हूँ, अब चलो देखते हैं उस पर चीखते हैं। यार तो तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया? रुको तो सही, रुको तो सही। डरा दिया। अच्छा दीदी आपसे देख के खुद कोरोना वायरस डर जाए, आप क्या डर रहे हो? अच्छा आप लोग को लग रहा होगा मैं बॉडी शेमिंग कर रहा हूँ, बट लड़कियां भी करती हैं, यूट्यूब पे लड़कियां भी करती हैं। Abs, nice skin, tall. Hey, what about you? Man, I like me something real slim, you know what I'm saying? I like me something, big bone, you know, real slim. Oh, that's body shaming. Tell me how you just said the same thing I did, so how's that body shaming? It's like, this is why I can't fuck with guys. I be body shaming all these girls. You gotta look nice for your girl. तुम बॉयफ्रेंड के लाने के लायक ही नहीं हो। पागल है, वो सर फट जाएगा, दूर रख लेते। मार इसको। मैं कन्नू तेरे पैर फटता हूँ, दूर रह प्लीज। ये पकड़। कन्नू तू मत कर, पागल है। फेंक तो उसके ऊपर। यार ये प्रैंक वालों का ये सही है, मतलब किसी से गुनाह भी करवा लो, फिर बाद में बोल दो हाय इट्स प्रैंक, आप उधर देखिए, उधर कैमरा है, उधर हाय कर दीजिए प्लीज। गर्लफ्रेंड को मैंने पहले ही बता दिया, मैं ना वीडियो बना रही थी और आपको ना मैं ना टेस्ट कर रही थी कि आप कैसे इंसान हो। मुझे कोरोना नहीं हुआ और नहीं इसको हुआ है। फेक। गेट लॉस्ट। चलो आप चलो मेरे साथ चलो। देखो कैमरा वहाँ पे लगा है। मजाक कर रहे, घंटा मजाक कर रहे हो। चलो आप चलो। कैमरा वाले भैया पैक करो, बैग पैक करो, लेके चल रही हूँ मैं। काय का मजाक? मैं उन्हीं की जात की हूँ, रहने दो, तुम दूर जाओ जाओ। मजाक कर रहा था मैं तो यार। ना कैमरा वाले भैया सामान पैक करो, चलो चलते हैं। इसने छोड़ दिया, कोरोना हो गया इसको। अरे ये गलत हुआ बेचारे के साथ, बेचारे को कतई बहुत ज़्यादा मिन्नतें करने के बाद एक गर्लफ्रेंड मिली, वो भी छोड़ के चले जा रही है। ये प्रैंक वालों के लिए, प्रैंक वाले गलत कर रहे हैं भाई, ये गलत कर रहे हैं। और स्पेशली मेरे को भी हटवा, क्योंकि ये मेरा फेवरेट जोड़ी था। लाइक मैं मोटू पतलू कार्टून का बहुत बड़ा फ़ैन हूँ,
मेरा फेवरेट कार्टून है मोटू पतलू। हेलो गाइस, तो कैसे हो सब? तो अब मैं एक्टिंग से बाहर निकल चुकी हूँ और कोरोना वायरस अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ अच्छे से चला देना। और गाइस एक चीज़ बता दूँ कि जो कोरोना वायरस की वीडियो में हम लोग कर रहे हैं तो इसके जो जितने भी पैसे हैं वो सारे जो कोरोना वायरस के मरीज हैं उनको जा रहे हैं। तो प्लीज़ गाइस वीडियो को अच्छे से चलाओ ताकि जो कोरोना वायरस के मरीज हैं उन तक मतलब आप जो व्यूज़ देख रहे हो उनके पैसे पहुँच जाए। कैसा लगा मेरा मजाक? दादा why दादा why? This is business. This is my sweat. I know, but I did business. Shut up. तो दैट इज ऑल फॉर टुडे गाइस। होप करता हूँ आप सबको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो आप लाइक करो, सब्सक्राइब करो एंड शेयर करते चलो। मारे लो मारे लो